क्या हुआ भाई, कल ज्यादा ले लिया क्या? तेरा तो गेम बता। आग फाड़ के क्या देख रहा है? मैं खंबे की बात कर रहा हूँ। नहीं भाई, मुझे लगा कि तेरी साला वल्गर सोते चप्पल कहाँ है मेरी? वैसे खरीदी ही कब थी तूने? हाँ? दोस्तों ये तो सर्दी खांसी से परेशानी रहेगा, लेकिन मुझे जब भी सर्दी खांसी होती है ना, तो हमेशा मैं मम्मी का दिया हुआ ब्रह्मास्त्र यूज करता हूँ। बड़ा अफसोस हुआ। चलो देखते हैं। एक अदरक छोटा सा टुकड़ा और 3-4 लहसुन लेने को। एक काली मिर्च की पैकेट लानी है, ठीक है? काली मिर्च की पैकेट लानी है 10 वाली, 10 रुपए लेता है, ज्यादा नहीं लेता, ले लीजिएगा। उसके बाद आपको एक छोटा सा गुड़ का ढेला लेना है, नहीं तो बहुत ही ज्यादा कड़वा लग सकता है, फिर भी कड़वा लगेगा, एकदम हल्का सा लेना है। इसे मैं काटूंगा थोड़ा, ठीक है? इसे रख दिया हमने। उसके बाद आपको क्या करना है, चाय पत्ती लेनी है, ठीक है? चाय पत्ती लेनी है, उसे थोड़ा सा यहाँ पे डाल के रख देना थाली में, ठीक है?